हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सीलिंग फैन जो खटखट खटखट की आवाज़ कर रहा था, करते करते रुक गया है। इसकी रॉड कटी हुई थी, इस रॉड को बदलना है हमें। तो इस वीडियो में इस रॉड को बदलने का तरीका बताऊंगा दोस्तों, कैसे बदलना है। ये देखिए, हमने इसमें रॉड बदला है। ये है इसकी पुरानी रॉड, इसमें हमने नई रॉड डाली है और पंखा बढ़िया चल रहा है। तो ये रॉड कैसे बदलना है, ये इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, ये देखिए, मैं पंखा खोला हूँ, आपको दिखा रहा हूँ कि इसकी रॉड किस तरीके से कट जाती है। जब पंखा थोड़ा-थोड़ा आवाज़ करता है खट-खट, खट-खट की, तो ये समझ लीजिए कि शॉफ्ट आपकी घिस रही है, बेयरिंग जाम हो गई है। बेयरिंग तो इसकी ठीक है, लेकिन शॉफ्ट देखिए एक साइड से कटी हुई है और ऊपर वाली साइड ज़्यादा कट गई है, नीचे वाली साइड ठीक है। थोड़ा अच्छे तरीके से दिखा रहा हूँ, ये देखिए इस तरफ कर रहा हूँ उजाले में और बढ़िया से दिख रहा है दोस्तों। ये ऊपर वाली जो जहाँ बेयरिंग बैठती है वो एकदम घिस गया है, गड्ढे में हो गया है। तो इस रॉड को हमें बदलना है और नई रॉड इसकी जगह लगाना है। सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी लूपिंग जो है थोड़ी हार्ड है, तो इसकी लूपिंग को हम काट देंगे। बाद में हम इसकी नई लूपिंग निकाल लेंगे। इस लूप को हम काट दिए हैं दोस्तों। काट दिए हैं इसलिए क्या, ताकि हमारी बाइंडिंग जो है ख़राब ना हो, क्योंकि पेपर इसका जो है काफ़ी हीट है। इसको हमने पाइप पे रख के, इसको हथौड़ी से हम ठोक नहीं सकते, क्योंकि पेपर इसका ज़्यादा हीट है। ठोकेंगे तो इसकी बाइंडिंग जो है कन्फर्म ही ख़राब हो जाएगी। इस सॉफ्ट को बदलने के लिए दोस्तों हथौड़ी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। सॉफ्ट को हम दोस्तों आज हम मशीन की सहायता से चेंज करके दिखाएंगे। ये हमारे पास है हाइड्रोलिक मशीन। इससे पहले हम इस सॉफ्ट पुरानी वाली सॉफ्ट को निकाल लेते हैं। सबसे पहले तो हमने इसको यहाँ पे अच्छे से सेट कर दिया है और इसको ऊपर से इस तरीके से प्रेस करेंगे। प्रेस करने पे देखिए दोस्तों, ये अच्छे आसानी से बिना ताकत लगाए आराम से निकल रहा है दोस्तों। ये सॉफ्ट जो है नीचे की ओर खिसक रही है, देख सकते हैं आप लोग। ये जो है निकल गई यहाँ से, ये नीचे गिर गई है। अब हम ये देखिए दोस्तों, ये पुरानी सॉफ्ट है। अब इसमें हम दोस्तों इसकी सेम साइज़ की सेम तरीके की नई रॉड पहले ले लेते हैं, नाप लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, आ गई हमारे पास नई रॉड। अब इसको नई रॉड को हम इस स्टेटर में लगाएंगे। इस स्टेटर में नई रॉड को अब हम लगाएंगे और पंखा आपको चला के दिखाएंगे। तो हमने इसको फिर से रखा है पाइप को, और इसको हम पलट के रखेंगे उल्टे साइड से। इसको इस तरीके से हमने पलट के जो है रख दिया है। पलट के रखने के बाद अब हम इसमें सॉफ्ट जो है उल्टे साइड से लगाएंगे, ताकि ये ऊपर की ओर लगेगी। तो ये सॉफ्ट हम यहाँ पे हथौड़ी से ठोकेंगे तो यहाँ पे वायरिंग जो है सेट नहीं होगी। तो इसको हम मशीन से अब बैठाएंगे उसी तरीके जिस तरीके से हमने पुरानी रॉड को निकाला है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, आराम से मैंने बैठा दिया, एकदम बराबर बैठ गया ये मशीन से। एकदम बढ़िया तरीके से एकदम बराबर बैठा है, बिल्कुल भी फ्लेयर नहीं आएगा इसमें। इसी तरीके से आपको भी सीलिंग फैन के सॉफ्ट को, या ऐसे रॉड बोलते हैं इसको, चेंज करने का ये बिल्कुल सही तरीका है। तो दोस्तों, उम्मीद है मैं आपको समझा पाया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक पे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।